दोस्तों ये है हमारा रूबा डॉग। अभी खाने का समय हो चुका है और हमें इसे खाने के लिए भी दे चुके हैं, पर उसने कुछ नहीं खाया। आपको मैं उसका प्लेट दिखाता हूँ गाइस। गाइस ये है इसका प्लेट। चले मैं इसे खोल कर दिखाता हूँ। देखो गाइस, हमें रूबा डॉग के लिए बहुत सारा खाना दे दिया था, पर उसने कुछ नहीं खाया, इसलिए हमने इसे बंद करके रखा है ताकि जैसे इसे भूख लगी हो आए। पर रूबा डॉग आप देख सकते हो बहुत दुख में बैठा है, उसे खाने के नहीं चाहिए। मैंने पूछा क्यों क्यों नहीं चाहिए, मैंने इसे पूछा। उसने क्या कहा गाइस आपको पता है? अभी बहुत सारा गर्मी है ना, मैं गर्मी में ज़्यादा नहीं खाता हूँ, तो इसलिए ये डाइट कर रहे हैं, तो इसके लिए एक लाइक और सब्सक्राइब बनता है। सो गाइस